Good morning, student. Today in this video, I am going to teach you chapter 3, The Gopal and the Hilsafish. In the story, there was a season for Hilsafish and the fishermen caught a lot of them. Then, they sold them at the low price in the market. The prices, they said, were down. And this news was discussed by all householders. They were amazed that the fish came to such a low price. So, इस कहानी में यह है कि हिल्सा फिश का सीज़न होता है और जो फिशरमैन्स होते हैं वो बहुत सारी हिल्सा फिश पकड़ कर लेकर आते हैं एंड दे सोल्ड देम इन द मार्केट और मार्केट में बेच देते हैं बहुत सस्ते दामों में और यही न्यूज़ पूरे मार्केट में डिस्कस होती है सबके घरों में यही न्यूज़ डिस्कस हो रही है इवन द कॉर्टियर्स में भी ये डिस्कस हो रही है तो सब लोग बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाते हैं कि इतनी लो प्राइस पर कैसे हिल्सा फिश बिक रही है इवन इन द पैलेस द कॉर्टियर डिस्कस द मैटर कॉर्टियर्स भी वे डिस्कस कर रहे हैं सो अ कॉर्टियर शो द किंग अ बिग फिश और कॉर्टियर ने किंग को बड़ी सी फिश दिखाई और किंग को गुस्सा आ गया एंड द कॉर्टियर बिकम साइलेंट एंड सैड एंड द किंग रियलाइज दिस मिस्टेक और किंग को अपनी मिस्टेक रियलाइज हुई कि वो चिल्लाया So he told that even Gopal couldn't stop anyone talking about Hilsa. तो किंग कहता है इवन गोपाल भी लोगों को नहीं समझा पाएगा या कि हिल्सा फिश के बारे में ना बात करके किसी और टॉपिक पे बात करूँ तो गोपाल ने प्रोटेस्ट किया जो कॉर्टियर है और ही सेड ही कुड डू दैट और उसने कहा वो कर सकता है सो द किंग देन चैलेंज्ड हिम और किंग ने उसे चैलेंज किया टू ब्रिंग अ बिग फिश Hilsa fish to the palace without anyone asking about a single word about Hilsa fish. और किंग ने गोपाल को चैलेंज किया कि एक Hilsa fish पैलेस लेकर आइए और कोई भी Hilsa fish के बारे में ना पूछे सिंस गोपाल एक्सेप्टेड द चैलेंज गोपाल ने एक्सेप्ट किया चैलेंज को ही स्टार्टेड वर्किंग अकॉर्डिंगली और उसने उसके अकॉर्डिंग काम करना स्टार्ट किया सो गोपाल बॉट द Hilsa fish and started walking towards the palace but his face was comical so everyone was paying attention on the gopal a child cried that the man was comical aur wahan par raste mein jo bhi log use dekh rahe the to wo bol rahe the to comical madman lag raha hai hai na so the third mistake mein mistake aur kuch log bol rahe the ye to mistake man hai mean iske bare mein samajh nahi aa raha hai ki iska look aisa kyon hai usne apne face par ash laga rakhi thi aur half beard kar rakhi thi to uski wajah se uske look ke bare mein zyada log baatein kar rahe the aur Hilsa fish jo wo badi si Hilsa fish wo lekar aaya uske bare mein baat nahi kar rahe the so gopal reached the court finally And he told the guards that he wanted to see the king. और उसने कहा कि मुझे king के पास जाना है और उसे मिलना है लेकिन जो courtiers थे जो guards थे उन्होंने मना कर दिया कि हम आपको allow नहीं कर सकते So Gopal began dancing and crying loudly. और वो चिल्लाने लगता है And they reported the matter to the king. और वो यही बात king को बताते हैं तो king order to bring him in the palace. और king order देता है कि आप इसे palace ले आइए So Gopal introduced himself before the king. And the king asked him why he was dressed up that fashion. तो king obviously पूछता है कि आप ऐसे dresses में क्यों आए हैं और half beard क्यों कर रखी है ash क्यों लगा रखी है अपने face पर तो Gopal explained that when he was coming to the palace not a single person is talking about the Hilsa fish kisi bhi person ne Hilsa fish ke bare mein baat nahi kari sab logon ne sirf mere look ke bare mein baat kari hai na so they didn't mind the fish even the king remembered the challenge which he had thrown to gopal even king ko yaad aaya ki usne jo challenge diya tha gopal ko and he congratulated gopal that He again got success. He had achieving the impossible task. और उसने उस चैलेंज को प्रूव करके दिखाया Now let's start reading of the chapter. The story is in the form of a comic picturization. It was the season for Hilsa fish. Fisherman could think of nothing but Hilsa fish. So the beginning of the story tells about the season in which Hilsa fish were available. चैप्टर के शुरू में ही हमें ये बता दिया गया है कि हिल्सा फिश
का मौसम था और जो फिशरमैन थे दे वर सेलिंग ऑन लिप्सिफिल हिल्स ऑफ फिश एंड दे वर नॉट थिंकिंग अबाउट एनीथिंग एल्स. वो किसी और चीज़ के बारे में सोच भी नहीं रहे थे. फिशर मॉन्गर सोल्ड नथिंग बट हिल्स ऑफ फिश. कम बाय द प्राइस ऑफ हिल्स ऑफ फिश इज डाउन टूडे. सो दे वर सेइंग कम एंड बाय द फिशर बाय द हिल्स ऑफ फिश बिकॉज द प्राइस ऑफ हिल्स ऑफ फिश इज डाउन. वो बहुत कम हो चुका है. हाउस होल्डर कुड टॉक ऑफ नथिंग बट हिल्स ऑफ फिश. और हाउस होल्डर्स जो थे जो इनमेट्स ऑफ द हाउस जो घर के लोग थे इवन दे वर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द हिल्स ऑफ फिश. हाउ मच डिड यू पे फॉर डैट हिल्सा. आप कितना पे करेंगे इस हिल्सा पेश के का. यू वुडंट बिलीव इफ आई टोल्ड यू. आप विश्वास नहीं करेंगे अगर मैं आपको बताऊँगा तो. ये उसको शॉपकीपर बोलता है. एंड इन द पैलेस टू द कॉर्टियर्स कुड डिस्कस नथिंग बट हिल्सा पेश. इवन द कोर्ट में भी हिल्सा पेश के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है और कोई टॉपिक पर डिस्कशन नहीं हो रहा है. Your Majesty, you should have seen the huge hills of I caught it was. So courtier king ko kehta hai, Your Majesty, Maharaj, king, you should have seen the huge hills of fish. I caught it. Ki itni badi hills of fish aapne nahi dekhi hai, jo maine pakdi hai. Stop it. King is saying, stop it. Are you courtier or a fisherman? King usko bolta hai, ki aap courtier ho ya fisherman ho? The courtier fell silent with downcast eye. The king felt guilty. And the courtier fell silent. Courtiers silent ho gaye with downcast eye. Downcast eyes mean depressed ho gaye. Down with shame. Sharam aayi gayi unhe. The king felt guilty. Aur king ko bhi guilty feel hua. I'm sorry. I lost my temper. It is a season for hills of fish and no one. So the king is saying कि मुझे गुस्सा गया मेरा I lost my temper. मेरा temper मैंने खो चुका था. मतलब मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है. It is a season for hills of fish और यह season है hills of fish का and no more. और कोई बात नहीं है. Not even Gopal can stop anyone from talking about the hills of fish. Not even for 5 minutes. इवन जो गोपाल है वो भी इस चीज़ को गोपाल भी हिल्सा फिश के बारे में बात करने से नहीं रोक सकता. इवन 5 मिनट के लिए भी नहीं. ओ आई थिंक आई कुड योर मेजेस्टी. सो वो बोलता है नहीं ऐसा नहीं है किंग. ऐसा नहीं है महाराज. डेफिनेटली आई कुड डू दिस. मैं कर सकता हूँ ये. देन लेट मी सी यू बाय अ ह्यूज हिल्सा एंड ब्रिंग इट टू द पैलेस विदाउट एनी वन आस्किंग यू अ वर्ड अबाउट इट. सो किंग चैलेंजेस द गोपाल. उसको वो चैलेंज करता है कि आप एक बड़ी हिल्सा फिश पैलेस लेके आओ बट कोई भी उस हिल्सा फिश के बारे में बात ना करे. आई एक्सेप्ट द चैलेंज योर मेजेस्टी. और मैं आपका ये चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ. अ फ्यू डेज लेटर. कुछ दिन के बाद. वाई इज़ योर फेस हाफ शेवन. गोपाल अपना फेस हाफ शेव करता है. आई एम ड्रेसिंग अप टू बाय अ फिश. सो और उसकी वाइफ पूछती है कि आपने हाफ शेव क्यों कर रखी है. तो बोलता है कि मैं एक हिल्सा फिश खरीदने जा रहा हूँ इसलिए मैंने अपनी हाफ शेव की है. व्हाट्स मैटर विद यू. वाई आर यू स्मेरिंग योर सेल्फ विद ऐश. और आपके साथ क्या हुआ है और आप ये अपने चेहरे पर ऐश क्यों लगा रहे हैं. आई टोल्ड यू आई एम ड्रेसिंग अप टू बाय हिल्सा फिश. मैंने आपसे कहा ना कि मैं ये सब ड्रेस अप इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि मुझे हिल्सा फिश खरीदनी है. लिसन टू मी प्लीज़. यू कॉन्ट पॉसिबली गो आउट इन दोज डिस्ग्रेसफुल रैग्स. सो हिज वाइफ इज सेइंग टू गोपाल प्लीज डोंट गो इन दिस ड्रेस इन दिस डिस्ग्रेसफुल ड्रैग्स. इतने गंदे कपड़ों में टॉन पुराने फटे कपड़ों में तुम बाहर नहीं जाओ. हाउ मैनी टाइम्स मस्ट आई टेल यू वुमेन. आई एम आउट टू बाय अ ह्यूज हिल्सा फिश. सो गोपाल गुस्सा हो जाता है एंड ही स्कॉल्डेड हिज वाइफ एंड टोल्ड हिम डैट ही वुड गो टू बाय अ हिल्सा फिश. दैट्स वाई ही टुक दिस गेटअप. इट इज़ हैपन टू हिम. ही हैज़ गॉन मैड. हिज वाइफ इज़ थिंकिंग ये जरूर पता नहीं क्या हुआ है ना. ही हैज़ गॉन मैड कि ये तो बेवकूफ़ हो चुके हैं.
गोपाल बॉट द हिल्सा फिश एंड स्टार्टेड वॉकिंग टूवर्ड्स द पैलेस। और गोपाल ने हिल्सा फिश खरीदी और वो कोर्ट की तरफ चल रहा था। एंड स्टार्टेड वॉकिंग टूवर्ड्स द रो। मदर लुक एट दैट मैन, इजंट ही कॉमिकल। सो मदर और जो वहाँ पर रास्ते में बहुत सारे लोग जा रहे थे, दे वर ऑब्जर्विंग। सो अ चाइल्ड क्राइड दैट द मैन वॉज कॉमिकल। ये मैन कैसा लग रहा है? कॉमिकल। एंड एवरी वन इज कॉलिंग हिम अ मैड मैन। ही मस्ट बी अ मैड मैन। हश, आई थिंक ही इज अ मिस्टेक। सो द एवरी वन इज मिस्टुक हिम अ मिस्टेक मैन and he is a madman, and someone is saying that he is a mystic man. Mystic means the person who is mysterious, whose identity is not clear, difficult to explain about them, him. When Gopal reached the court, what do you want? I want to see the king. So when the Gopal went to the court, he told the guards that he wanted to see the king. They didn't allow him to enter. Unhone allow nahi kiya unhe andar jane ke liye. You can't see the king, get away with you. आपको किंग से नहीं मिल सकते। You can't see the king and go away from here. Gopal began to dance and sing loudly. Now Gopal started dancing and crying loudly. Inside the palace, the man is crazy. Throw him out at once. I want to see the king. Let me in. So inside the palace, पैलेस के अंदर कहा जा रहा है द मैन इज क्रेजी। ये मैन तो क्रेजी है, मैड मैन है। थ्रो हिम आउट एट वंस, इसे बाहर फेंक दो। आई वॉन्ट टू सी द किंग, लेट मी इन। वो बोल गोपाल बोलता है कि मुझे किंग से मिलना है। सो लेट मी अलाउ टू मीट द किंग। ब्रिंग डैट मैन टू मी एट वंस। यस योर मैजेस्टी। सो द किंग ऑर्डर्ड they got order to bring him to the court. Yes, your majesty. So they agreed. Gopal was brought before the king and Gopal introduced himself before the king. It is a Gopal. Aur wo kehta hai ki wo Gopal hai. The man has lost his mind. So everyone in the palace, not a single man spoke about Hilsa Fish. आई थिंक इट्स वन ऑफ इस क्रेजी जोक। मुझे लगता है इसका एक और पैक्यूलर लुक की वजह से ये इसका इसने एक क्रेजी लुक लिया है। द मैन हैज लॉस्ट हिज माइंड। आई थिंक इट्स वन ऑफ इस क्रेजी जोक। आई थिंक द मैन हैज लॉस्ट हिज माइंड। मैन, इस व्यक्ति का दिमाग ख़राब हो गया है। आई थिंक इट इज़ वन ऑफ इस क्रेजी जोक। मुझे लगता है कि इसका ये एक मजाक है, क्रेजी जोक है। ऑल राइट गोपाल, आउट विथ इट। वाई आर यू ड्रेस्ड अप इन अ रिडिकुलस फैशन? आपने इतना रिडिकुलस, ह्यूमरस सा, हास्यपूर्ण ड्रेस क्यों पहन रखा है? योर मैजेस्टी, यू सीम टू हैव फॉरगॉटन समथिंग। मुझे लगता है महाराज आप भूल गए कुछ। Forgotten something? कुछ भूल गए? Strangely enough, no one seems to be interested in Hilsa Fish today. In the court, not a soul has spoken a word about Hilsa Fish. और ये काफ़ी विचित्र बात है। It is a strange thing that no one in this palace, even in the market, no one talked about the Hilsa Fish. Not a single soul has spoken about Hilsa Fish. किसी ने भी नहीं बोला। Only then did the king remember the challenge he had thrown to Gopal. तभी king को याद आया कि गोपाल को उसने एक चैलेंज दिया था। हा हा हा, well Gopal, congratulations, you have achieved the impossible once again. तो हाँ हाँ ठीक है, king हंसा और बोला, again you have achieved your target. और impossible thing को, असंभव चीज़ को तुमने जीत लिया। So now we have completed this chapter. Thanks for watching this video.